आखिर ऐसा क्या है कंग जंगल में जहाँ लोग जाने में डरते हैं। कंग जंगल दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक जंगल है। यह जंगल इतना बड़ा है कि उसके अंदर यूनाइटेड किंगडम जैसे 20 देश समा सकता है। इसका एरिया 37 लाख किलोमीटर में फैला हुआ है। इस जंगल में 10,000 से ज़्यादा पेड़ पौधों की प्रजाति पाई जाता है। यह जंगल जितना बड़ा है उतना डरा हुआ ही भी है। यहाँ पर 5,000 प्रकार की स्तनधारी, 1,000 प्रकार की खतरनाक पक्षी, 300 प्रकार की अजीबी गरीबी विचित्र प्रजाति पाई जाता है और भी बहुत डरा हुआ जानवर भी देख पाओगे जो आप कभी सोच भी नहीं सकते हैं। ऐसी वीडियो देखने के लिए चैनल को एक सब्सक्राइब कीजिए।